शुरू को शुरू को शुरू को بسم الله الرحمن الرحيم رحيم رحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رحيم رحيم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الله سبحانه وتعالى کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ ہم سب ایک بڑی مبارک نسبت سے نکاح مسنون کی نسبت سے اللہ پاک کے گھر میں جمع ہیں۔ اللہ پاک آپ تمام ساتھیوں کے اس آنے کو، اس بیٹھنے کو، سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائیں اور ہم سب کے ظاہر و باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائیں۔ نکاح، یہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی مبارک اور محبوب سنت ہے اور ایک مسلمان کی زندگی میں سنت کی اہمیت کس قدر ہونی چاہیے، سنت کا اہتمام کس قدر ہونا چاہیے اور سنت کی عظمت کس قدر ہونی چاہیے اور پھر اس سنت پر عمل کس اہتمام سے ہونا چاہیے۔ آج کے مسلمان کو یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے، اس لیے فرمایا اعلن النکاح واضربوها بالدف واجعلوه فی المساجد، فرمایا اپنے نکاح کرو تو اعلان کر کے کرو، یہ کوئی چھپانے والی چیز نہیں، یہ ایسی چیز ہے جو ظاہر کر کے ہو، مجمع میں ہو، اس میں لوگوں کو بلایا جائے، کوشش کی جائے کہ مسجد میں ہو، نماز کے بعد ہو، یہ سنت ہے۔ اور وضربوه بالدف، اور پھر اس کی اطلاع کے لیے جو طریقہ کیا ہے، چونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت عرب میں ہوئی، وہاں کا ماحول یہ تھا کہ کسی چیز کا اعلان کرنے کے لیے دف بجاتے تھے۔ دف ڈھول کو نہیں کہتے، ڈھول باجے الگ چیز ہے، وہ حرام ہے، وہ ناجائز ہے۔ دف کہتے ہیں کسی ایسی چیز پر ہاتھ مارنا جس کی وجہ سے آواز اونچی ہو جائے، اب لوگوں کو مطلع کرنے کے لیے وہ دف بجاتے تھے۔ تو آپ نے فرمایا اگر نکاح کا اعلان کرنا ہو دف بجاؤ۔ ہمارے ہاں اس کا طریقہ یہ کہ کارڈ چھاپ دیا، فون کر دیا، میسج بنا لیا، پیغام بھیج دیا، یہ اس پر عمل ہے۔ اور تیسرا فرمایا وجعلوه فی المساجد، اپنے نکاحوں کو مسجد میں کیا کرو۔ اس سنت اور مبارک عمل کا آغاز مبارک جگہ سے ہو، اللہ کے گھر سے ہو جائے۔ جب یہ باتیں جمع ہو جائیں گی اس نکاح کے عمل میں اللہ پاک برکت ڈال دیں گے۔ تو سب سے پہلے تو ہم سب کے لیے بڑی خوشی کا موقع ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بڑی محبوب، مبارک اور پاکیزہ سنت وجود میں آ رہی ہے۔ دوسری بات میرے محترم دوستو بزرگو یہ ہے کہ اس امت کو اللہ پاک نے پاکیزہ امت پیدا فرمایا ہے۔ ہر وہ راستہ، ہر وہ عمل، ہر وہ طریقہ جو انسان کو حرام پر لے جائے، ناجائز پر لے جائے، اللہ کی نافرمانی پر لے جائے، ایسے عمل کے راستے کو بند کر دیا گیا۔ اب انسان جب بڑا ہوتا ہے
अल्लाह पाक ने हर इंसान के अंदर फितरी तकाजे रखे। ये जब आकिल वाले होने लगता है इसके जिस्म के तकाजे होते हैं। दीन इस्लाम की खसूसियत और खूबसूरती ये है कि ये जायज़ ख्वाहिश को रोकता नहीं, उसकी तरतीब बनाता है। अगर आप किसी जायज़ तरतीब को रोकेंगे तो उससे नुकसान हो जाएगा। जैसे एक पाइप में पानी आ रहा हो और उसको निकलने का रास्ता न दिया जाए तो नतीजा क्या होगा, पाइप फट जाएगा, उसको रास्ता नहीं मिला। जब जायज़ ख्वाहिश को ज़बरदस्ती रोका जाए, निकाह में ताखीर की जाए बिला वजह के, उसके नतीजे में माशरे में माहौल में गुनाह पैदा होते हैं, इंसान गुनाहों की ज़िंदगी की तरफ चला जाता है। इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने ख़ुद निकाह फरमाए और निकाह की तरगीब दी, निकाह का तरीक़ा बताया, निकाह के फ़ज़ाइल बताए। और अगर खुदा न खास्ता एक शख्स निकाह के अमल से दूर हो, सबसे पहले इसके सोच में, इसकी फिक्र में, इसके दिमाग में शैतानी वसाविस पैदा होंगे। इसलिए हमारे उलमा ने लिखा कि निकाह वो मुबारक अमल है जो एक मुसलमान की सोच को पाक साफ कर देता है। आज तो गुनाहों का माहौल है, फितनों का माहौल है, हर बेहयाई आम है और बेहयाई तक पहुंचना आसान है। नौजवान के लिए गुनाह में गिरना आसान हो गया। अब अगर निकाह में ताखीर होगी और इस जायज़ फितरी और तबीई अमल में ताखीर होगी, इसके नतीजे में गुनाहों का माहौल पैदा होगा, माशरे का तवाज़ुन ख़राब हो जाएगा। इसलिए पाकीज़ा अमल दिया गया, निकाह दिया गया और इसको आसान कर दिया गया। इसलिए हदीस पाक में फरमाया, इन्ना अअज़मन निकाह बरकतुन अयसरुहु मऊनतुन। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे ज़्यादा बाबरकत निकाह वो है, बरकत वाला निकाह वो है जिसमें मुशक्क़त कम से कम हो, यानि तकल्लुफात, तकल्लुफात कम से कम हो। अब आज हमारे माहौल में, माशरे में ये चीज़ें क्यों मुश्किल हो गई कि हम सबसे पहले ये सोचते हैं कि जी जहेज़ का सामान कहाँ से बनाना है, वो कितने का बनेगा, कौन सा हॉल बुक करना है, कितनी बड़ी दावत करनी है, कितनी डिशें रखनी है, कितने मेहमानों को बुलाना है, उनकी लिस्ट बनानी है, कितने जोड़े बनाए। अब वो निकाह हो गया साइट पर, उसका तो किस्सा ही नहीं है, तस्करा ही नहीं है, बाकी सारे रस्म और रिवाज वाली चीज़ें आगे आ गए। उसके लिए 3 महीने, 4 महीने, 5 महीने, माँ बाप परेशान, बड़े बहन भाई परेशान, वो ख़ानदान परेशान, क्या होगा जी। जो 5 मिनट का निकाह सुन्नत अमल था, उसके नतीजे में महीने ख़राब हो गए। और अगर किसी के पास असबाब नहीं है, कमज़ोर है, तो वो शर्मा शर्मी में, देखा देखी में, लोग क्या कहेंगे, ख़ानदान क्या कहेगा, ये जो लफ्ज़ चल पड़ा ना कि भाई लोग ताना देंगे, खलक बखबरी की वापस, इस चीज़ का नुकसान ये हुआ। अब कमज़ोर आदमी क्या करता है, वो कर्ज़ लेता है, फिर मेरे पास नहीं है पैसे, भाई आप मुझे कर्ज़ दे दो, आप कर्ज़ दे दो, आप कर्ज़ दे दो। शादी तो कर ली बच्चे और बच्ची की, लेकिन अपने कंधे पर कर्ज़ का बहुत बड़ा पहाड़ खड़ा कर दिया। क्यों? इसलिए कि सुन्नत से निकल के रस्म और रिवाज में आ गए। इसलिए मेरे अजीज़ों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, ये तो दीन का आसान तरीन अमल है, आसान तरीन अमल। फिर शौहर जितना हक़ महर दे सके, हदीस पाक में आता है, ला महर अकल मिन अशरत दराहिमा, 10 दिरहम से कम महर नहीं हो सकता, 10 दिरहम। अब 10 दिरहम की मकदार आज कल अगर निकाले, उलमा ने लिखा है 2 से 2500 रुपये बनती है। अगर एक शौहर अपनी बीवी को 2500 हक महर दे सकता है कि ये निकाह कर ले, ख़त्म, बाकी चीज़ें तो हमने पाल लिए कि जी भाई इतना सोना होगा, ये चीज़ें बननी है, ये चीज़ें आनी है, ये चीज़ें जानी है,
एक आसान तरीन काम मुश्किल तरीन काम में तब्दील हो गए। इस मिजाज को आज बदलना ज़रूरी। तीसरी बात, कुरान करीम में अल्लाह पाक ने इस खूबसूरत रिश्ते को किस तरह बयान किया, हुन्न लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्न। फरमाया ये बीवियाँ शौहर का लिबास है, शौहर बीवी का लिबास है। अब देखिए कुरान की आयत पे गौर करें, अल्लाह पाक का कलाम क्या कह रहा है। निकाह के बाद ये बीवी शौहर का लिबास, शौहर बीवी का लिबास। क्या मतलब इस जुमले का, इस आयत का? मुफस्सिरीन फरमाते हैं इसका मतलब ये है, अल्लाह पाक ने इस रिश्ते की खूबसूरती बयान की कि ये रिश्ता चलता किस तरह है। फरमाए मोहब्बत से चलता है। देखिए हम में से हर एक ने कपड़े पहने हुए हैं ना, सब यहाँ पहने हुए कपड़े पहन कर बैठे हुए। अब आप बताएं कि हमारे जिस्म और हमारे इन कपड़ों में कितना फासला है, दूर है या करीब है? हर एक के कपड़े उसके जिस्म से चुपके हुए हैं, लगे हुए हैं ना, बिल्कुल कोई फासला नहीं है। अल्लाह पाक ने इस रिश्ते को इतना करीबी बयान किया कि शौहर और बीवी आपस में इतने करीबी हैं, इनकी मोहब्बत ऐसी होनी चाहिए जैसे बदन और लिबास करीब है। ये रिश्ता चलता मोहब्बतों के साथ है। याद रखें उसूली बात, जहां पर बात शराइत की आएगी कि जी ये शर्त लिख लें, ये शर्त, हम तो निकाह पढ़ाते हैं, तजुर्बा है, इतनी नादानी में हम गिर चुके हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं, हम तो अल्हम्दुलिल्लाह आप हजरत तो ऐसे नहीं है, दीन से जुड़े हुए लोग हैं, लेकिन बहुत सारे अहबाब ऐसे होते हैं कि हम जब निकाह का फॉर्म भरते हैं वो कहते हैं इमाम साहब लिख ले, ये शर्त लिख ले कि ये होगा नाचाकी की सूरत में, ये होगा नाचाकी। अल्लाह के बंदे, जिस रिश्ते की बुनियाद अल्लाह ने मोहब्बत से चलाई और वो रिश्ता शुरू हो रहा है, अभी शुरू भी नहीं हुआ, मस्जिद में निकाह हो रहा है, उस मोहब्बत की इब्तिदा में ही आपने नाचाकी को लिख दिया। इस बेबरकती का लफ्ज आप क्यों लिखवा रहे हो भाई? ये सोच क्यों रखी कि आगे चलकर इनमें आपस में लड़ाई होगी? ये तसव्वुर ही नहीं है, ये तो मोहब्बत का रिश्ता है। आप अपनी बच्ची की तरबियत करें, आप अपने बच्चे की तरबियत करें कि बेटा निकाह का मतलब आप लोगों की जिंदगी शुरू हो रही है, अब आप लोगों ने एक साथ जीना है, रहना है, खुश रहना है, आजाद जिंदगी गुजारे अपने लिए। दूसरी बात, उलमा ने लिखा कि इस रिश्ते को लिबास इसलिए कहा कि इंसान का लिबास जिस्म को छुपा लेता है। लेकिन खुदा न खास्ता अगर अब कोई साथी कोई मस्जिद में आए और उसके पास कमीज ना हो, लोग कहेंगे भाई पागल आ गया निकाल लो, यही कहेंगे ना, भाई पागल दीवाना आ गया इसको निकाल ले। अगर ये सही होता तो क्यों कपड़े उतारता? तो कुरान की आयत क्या समझा रही है कि निकाह का रिश्ता लिबास है। क्या मतलब? ये इंसान के जिस्म को छुपा देता है, अंदर छुपा देता है। इस आयत ने समझा दिया कि ये रिश्ता उसी सूरत में कामयाब है जब शौहर बीवी के आपस के मामलात आपस में रहेंगे, पोशीदा रहेंगे, अपनी जिंदगी अपने तक रखे। हमारे यहां होता ये कि थोड़ी सी मिजाज के खिलाफ बात हुई, जी मैं अभी फोन कर रहा हूं अपने माँ बाप को, मैं भी बताता हूं अपने माँ बाप को। जब बीवी शौहर को माँ बाप की धमकी दे, ये रिश्ता कैसे मोहब्बत से चलेगा? जब शौहर बीवी से कहे कि जी मैं अभी आपका रिकॉर्ड खोलता हूं बाहर जाके, बताता हूं सबको, ये कैसी मोहब्बत है? इसलिए निकाह की सुन्नत को समझना जरूरी है। आज चूंकि हम अपनी औलाद की तरबियत करते नहीं, दीनी माहौल उनको देते नहीं, तो ये मुश्किलात पैदा हो जाते हैं। इसलिए हमारे हजरत उस्ताद मोहतरम हजरत डॉक्टर अब्दुर्रज़ाक सिकंदर साहब हफिज़ल्लाह तआला वो हमेशा निकाह की मजलिस में फरमाते हैं कि देखो याद रखो, ये रिश्ता मोहब्बत के साथ चलता है, उसूल और शराइत के साथ नहीं चलता, तो मोहब्बतों का रिश्ता है। और बड़ों से दरख्वास्त ये है कि जब बच्चों का रिश्ता हो जाए, जैसे ये एक दिन दुनिया में आए थे ना, तो आप खुश हुए थे, खानदान खुश हुआ कि जी बेटा पैदा हुआ, बेटी पैदा हुई, सब खुश होते हैं।
उस खुशी के बाद सबसे बड़ी दूसरी खुशी ये होती है कि इनके जोड़ का रिश्ता मिल जाए, माँ बाप मुतमईन हो जाते हैं, आज जिम्मेदारी कंधों से हट गई, इनकी खुशी पर आपने खुश रहना है, इनको थोड़ा सा अपनी ज़िंदगी गुजारने दें। हमारे यहाँ बाज़ दफ़ा क्या होता है कि शौहर और बीवी से ज़्यादा दूसरे उसमें इंटरफेयर कर रहे होते हैं, उनके मामलात में दखल अंदाजी कर रहे होते हैं, ऐसा क्यों हुआ जी, ऐसा क्यों हुआ, ये क्यों हुआ, वो क्यों हुआ, वो चाहता है जी मैं अपने कुछ खा लूँ पी लूँ उसके लिए कुछ ले जाऊँ, तसव्वुर नहीं है हमारे माशरे में। ये रस्म और रिवाज ने इन कमज़ोरियों को पैदा किया है। बहरहाल खुलासा ये है, मकसद ये है कि हम चूँकि एक बड़ी मुबारक नस्बत से जमा है और हमारे इस अजीज़ तालिब इल्म इस बच्चे की का निकाह है, अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने यहाँ पढ़ा है और आलिम है, हमारे साथ रहे हैं, और चूँकि इस ख़ानदान से तो हमारे बड़ों का एक रिश्ता और ताल्लुक़ है अल्हम्दुलिल्लाह, और खुसूसी नस्बत है, तो दुआगो हैं दिल से कि अल्लाह पाक इनकी खुशियों में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए। हमारे इस अजीज़ तालिब इल्म इस बच्चे का जो ज़िंदगी का आगाज़ हो रहा है, अल्लाह इनकी ज़िंदगी को बाबरकत फरमाए, हर किस्म के फितनों से अल्लाह इनको महफूज फरमाए, जानिबैन को अल्लाह पाक अपने वालदैन की आंखों की ठंडक बनाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बख्त खान तशरीफ़ आगे आ जाए। तारिक शाह, ताजबरीन शाह आगे आ जाए। अजमेर, असलम खान, बख्त खान है, आप हैं ना करीब है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना, मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लला व मन युदलिलहु फला हादियला, व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीकला, ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين।
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال عليه السلام فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاصفر بذات الدين طربت يداك صدق الله العظيم جناب بخت خان صاحب آپ نے یہ حمیرہ جو صاحبزادی ہے واصل خان صاحب کی ان کو بعوض مہر 3.25 تولہ سونا جو زیورات کی شکل میں ہے کل معجل ہے اور ادا کر دیا گیا ہے آپ نے ان کو سید شہزادہ جو صاحبزادے ہیں سید مشال کے ان گواہوں کے سامنے آپ نے ان کے عقد نکاح میں دی ہے جناب شہزادہ صاحب آپ نے یہ حمیرہ جو صاحبزادی ہے واصل خان صاحب کی آپ نے ان گواہوں کے سامنے ان کو بعوض مہر 3.25 تولہ سونا جو زیورات کی شکل میں ہے کل معجل ہے ادا کر دیا گیا ہے آپ نے ان کو اپنے عقد نکاح میں قبول کیا ہے کہیں جزاک اللہ بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے اللہ جو نکاح پڑھایا گیا اسے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما اے اللہ اسے فریقین کے لیے خوشیوں کا مسرتوں کا باعث بنا دونوں خاندانوں میں اتحاد اتفاق محبت الفت جوڑ کا باعث بنا ہر قسم کے شرور اور فتن سے اللہ ان کی حفاظت فرما شریعت اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ نیک صالح اولاد کا ذریعہ بنا دے ہر قسم کے باغزین سے حاسدین سے مفسدین سے جادو سے سحر سے اثرات بد سے نظر بد سے اللہ ان سب کی ہم سب کی حفاظت فرما ہر قسم کے آپس کے اختلافات ناچاقیوں سے اللہ ان کی حفاظت فرما اے اللہ نیک خوشیوں والی زندگی مسرتوں والی زندگی عطا فرما ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بہت مبارک ہو